जी अस्सलाम वालेकुम सारे फ्रेंड, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। अच्छा, ये मॉडल है रेडमी का A2 प्लस, ठीक है। ये मेरे पास आया था डेड कंडीशन में, ठीक है। इसका ये देखिए हमने जो है ना डंप फाइल लगाया अनलॉक टूल पे, ये टेस्टेड फाइल है, ठीक है। ये देखें आप लोगों के सामने, ये डेड था, मीडियाटेक पोर्ट बना रहा था ओनली। ये देखें, ये हमने ऑन किया है, ठीक है। तो सब भाई दुकानदारों के लिए ये वीडियो है, ये फ़ाइल टेस्टेड है। जिस भाई को चाहिए मेरे से रब्ता करे, बड़ी मुनासिब कीमत में मैं उस भाई को ऑनलाइन काम कर दूंगा आके, ठीक है। तो ये A2 प्लस फ़ोन है रेडमी का। ये जौन सा भी मॉडल हो, जौन सा भी वर्जन हो, ये इस फाइल जो है ना, जो है फाइल टेस्टेड लगेगी। तो ये दुकानदार भाइयों के लिए वीडियो बनाते हैं हम। तो जिस भाई को चाहिए मेरे से रब्ता कर सकता है। ये देसी वीडियो जो है ना, टेस्टेड वीडियो बनाने का यही मकसद होता है कि ये फेक या 2 नंबरी वाली कोई सीन नहीं है, ठीक है। ये देखें अभी मैंने इसको फ्लैश किया है, ये देखें क्या टाइम हुआ है, तो ये ऑन हो चुका है। तो अपना ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।